हाय दोस्त, कैसे हो? मैं आपका अपना दोस्त प्लम्बर टेक्निकल में आपका स्वागत है। वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं आप 25 नल में पानी एक साथ कैसे चलाएंगे। दोस्तों, हमने सबसे पहले करना क्या है, हमने नीचे जो मेन लाइन है उसको हमने 2 से 2.5 इंची की लाइन को बनाना है और उसके बाद हमने उसमें 1.25 इंची का पाइप 18 इंची के टुकड़े लगाने हैं। 13 टुकड़े लगाने के बाद हमने उसके ऊपर एक टी लगानी है 1.5 की। तो दोस्तों, हमने उसमें क्या करना है, हमारे 13 दूनी 26 नल के हो गए और 26 नलकों में हमने 1.5 का बुश लगाना है सब टी के अंदर। और दोस्तों, बुश को लगाना है टैपनल टेप से। दोस्तों, होगा क्या कि कल को अगर हमारा टोंटी टूटती है तो हम उसको आसानी से बुश बदल के हम उसको अपना टोंटी को दोबारा फिट कर लें। नहीं तो दोस्तों, फिर हमको पूरी टी बदलनी पड़ेगी अगर हम उसमें बुश नहीं लगाएंगे। तो दोस्तों, और जो हमें याद रखने वाली बात है वो ये है कि हमने 1.25 इंची पाइप को लाना है उस 2 इंची पाइप में से ऊपर 18 इंची करके। और दोस्तों, जैसा आप देख रहे हो, हमने इसमें क्या करना है, उसके बाद हमने 1.25 का बुश को करना है। तो दोस्तों, इससे हमारा प्रेशर बहुत अच्छे से सब एक साथ 25-26 नलों में एक साथ पानी बराबर बराबर आएगा। और दोस्तों, सबसे पहले हमने क्या करना है, इसमें 2x1.5 का रोडूसर लगाना है और उसके बाद CPVC FVT लगाना है और फिर उसके बाद लाइन को ऊपर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों, 2x1.5 का रोडूसर लगाना है और उसके बाद हमने CPVC FVT लगाना है और लाइन को ऊपर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों, अब हमने क्या करना है, 1.5 इंची का हेक्स निप्पल लगाना है, FVT लगाना है और ऊपर 1.5 इंची लाइन टंकी तक 1.5 इंची लाइन को हम लेकर जाएंगे। तो दोस्तों, 2 इंची में 2.5 का रोडूसर, उसके बाद फिर 1.25 का बुश, फिर 1.25 का हेक्स निप्पल। और दोस्तों, ये जो आप देख रहे हो, एक साथ 26 नल, 2 एकम 2, 2 दूनी 4, 2 तिया 6, 2 चौक 8, 2 दूनी 10, 2 तीन 12, 2 सत्ते 14, 2 अट्ठे 7। ये हमने 2 इंची का पाइप लिया है नीचे से, ये जो आप देख रहे हो, ये 2 इंची का पाइप लिया है और इसमें हमने सब में 18 इंची के टुकड़े लगा दिए और इससे प्रेशर अच्छे से मैनेज हो पाएगा। दोस्तों, इसमें अब हम पाइप लगाएंगे CPVC 1.5 इंची, जो आप देख रहे हो CPVC 1.5 इंची का, ये वाला पाइप लगेगा इसमें 1.5 इंची का। दोस्तों, वीडियो को खूब लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, जैसे मैं अगली वीडियो बनाऊंगा वो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा, वो आपको दिखाऊंगा। अभी हमारी पूरी लाइन कंप्लीट नहीं हुई है, तो अगली वीडियो का आप इंतज़ार करें। हमारा 1.25 इंची का पाइप लगाने का सबसे पहला मकसद ये है कि जिससे इन 26 नलों में एक साथ प्रेशर आए, सारे नल के खोलने से एक साथ इनमें पानी चलेगा। दोस्तों, अच्छे प्लम्बर की यही गुणवत्ता है कि वो एक साथ प्रेशर को कैसे मैनेज कर पाएगा, और यही बहुत बड़ी हमारा टोंटी टूटती है तो हम इसको सॉकेट को है, ये जो बुश देख रहे हो आप, इसको यहाँ से खोल के हमको नया बुश लगा सकते हैं। दोस्तों, इसमें हमें क्या करना होगा, टैपनल टेप से सबको लगाने होंगे। ये जितने भी बुश आप देख रहे हो, ये सब टैपनल टेप से लगाने पड़ेंगे और बाकी जो ये है ये धागे से, जो नीचे वाले भी देख रहे हो आप, धागे से। और दोस्तों, हमने इसमें